हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। और आज हम आ चुके हैं एक और नई वीडियो के साथ। जैसे कि आप जानते हैं, मेरा नाम राजकुमार राजपूत है और मेरी शॉप का नाम शिव शक्ति इलेक्ट्रॉनिक्स है। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं महाराजा व्हाइट लाइन जूसर मिक्सर ग्राइंडर की। तो आइए देखते हैं। ये है वो जूसर मिक्सर ग्राइंडर जिसकी हम आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। आइए देखते हैं। पहले मैं आपको इसके ग्लास दिखाता हूँ जो इसके अंदर जार यूज होंगे। स्टार्टिंग करते हैं स्टील ग्लास से। जब सबसे छोटा ग्लास है, स्टील ग्लास में क्या बेनिफिट होता है, इसके अंदर जैसे आपको कोई कम मसाला पीसना हो, साबुत मसालों के लिए ये यूज होता है। ठीक है, इसका जो मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम दे रखा है वो आपका दे रखा है 400 ml का। जो भी आप सामान इसके अंदर पीसो 400 ml, जो कम सामान आपको पीसना हो, कुछ भी सूखे मसाले या ड्राई फ्रूट हो गई या दाल हो गई, तो आपकी इसके अंदर पीस सकती हैं। इसकी बिल्ड क्वालिटी देखिए, ब्लेड कितना अच्छा यूज करेगा इसके अंदर। सिंगल ब्लेड में ये बहुत ही हैवी ड्यूटी ब्लेड लगा हुआ है इसके अंदर। इसको आप कंफर्टेबल आराम से यूज कर सकते हैं। जो इसका सॉकेट की बात करें, सॉकेट के जो खांचे हैं वो बहुत अच्छे हैं। और प्लस कपलर लगा हुआ है इसके अंदर, प्लास्टिक जो बॉडी लगी हुई है, जो कपलिंग यूज करी गई है वो उसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत हैवी है। ठीक है, ये आपके इसके अंदर हो गया इसका ढक्कन लगाने में बहुत कंफर्टेबल है। इसको आप बहुत आराम से लगा सकते हैं और बहुत ही आराम से खुल जाता है। ठीक है, ये हो गया। ये आपका पहला ग्लास है जो 400 ml का है। ठीक है, अब बात करें दूसरे ग्लास की। ये आपका दूसरा ग्लास है। ये भी आपका हैवी ड्यूटी में, इसमें आपकी हल्दी हो गए, खड़े मसाले हो गए, या दालें हो गई, या ड्राई फ्रूट हो गए, जो भी आप चाहें वो यूज कर सकते हैं। इसके अंदर जो आपका इसमें कम मसाले के लिए यूज करते हैं, इसे हैवी ड्यूटी और आपको ज्यादा एक्स्ट्रा मसाला पीसना हो तो उसके लिए इसके अंदर जो बिल्ड क्वालिटी दे रखी है वो बहुत स्टील की हैवी है। और प्लस आपका जो ब्लेड यूज करा गया वो ब्लेड चेक करिए, ब्लेड कितना अच्छी क्वालिटी में। ठीक है, और आपको पता, वो तो आपको पता ही है, और सारी चीज सेम है इसके अंदर। सॉकेट सेम है, प्लस कपड़ा सेम है इसका। ठीक है, ये आपके होगा दूसरा ग्लास। इसको मैं अब बात करते हैं आपके तीसरे ग्लास की। इसे बोलते हैं टफन ग्लास। टफन ग्लास में क्या होता है, आपका जूसर शेक हो गए, बादाम शेक हो गया, चॉकलेट शेक हो गया, इसे आप यूज करते हैं। इसके अंदर अब आप बोलोगे इस चीज की एक चीज है इसके अंदर जो लगी हुई है, इसे बोलते हैं फिल्टर। इसको आप इसके अंदर अटैच करके सपोज आपको कोई लिक्विड वाला जूस से कर सकते हैं, इसमें आप इसके अंदर डालिए। प्लस आपको पानी इसके अंदर ऐड करना हो या सब्जी आपको बनानी है हैंड टू हैंड, उसके लिए मसाला पीसना हो तो आप इसके अंदर पीस सकते हैं। ये केवल आपका गीले मसालों के लिए यूज होगा। प्लस आपका बनाना शेक, मैंगो शेक, या जो भी आपको शेक बनाने हो, शेक जिसका मतलब होता है, वो आप इसमें बना सकते हो। ये देखिए, इसको जब भी आप यूज करें लॉक करके यूज करें। और इसके अंदर प्लस एक चीज और है, इसके अंदर आपको कुछ बाहर से भी ऐड करना हो तो फिल्टर लॉक लगे हुए हैं इसके अंदर, यहीं से आपको डाल सकते हैं और यहाँ से इसको लगा के आप लॉक कर सकते हैं। ठीक है, पकड़ने में बहुत कंफर्टेबल है। ये हैंडल्स की है जो ग्रिप है वो बहुत अच्छी है। और टफन ग्लास में ये क्रैकेबल नहीं होता, कभी भी अगर गिर भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है इससे। ठीक है सर, ये आपके हो गए तीनों ग्लास। अब हम बात करते हैं इसके वेट की। ठीक है, ये आपके तीनों हो गए। ये आपका 1.5 लीटर का ग्लास है। 1.5 लीटर, 700 ml, आपका 400 ml, 3 ग्लास मिलेंगे इसके अंदर। बहुत ही अच्छी GMG है। GMG का मीन्स होता है जूसर मिक्सर ग्राइंडर। आराम से आप इसको यूज करिए। अब आपकी बात करते हैं ग्राइंडर की। आपकी गिलास की बात हो गई थी, अब बात करते हैं आपकी जूसर मिक्सर ग्राइंडर की। ये आपका महाराजा व्हाइट लाइन का जूसर मिक्सर ग्राइंडर है, जिसका मॉडल नंबर है ODPO+। ठीक है, स्टार्टिंग करते हैं। आप इसको बोलते हैं ट्रांसपेरेंट LED। ठीक है, ट्रांसपेरेंट LED को ओपन करेंगे पहले, उसके बाद मैं आपको सारी चीजें समझाता रहूंगा। इसे ओपन करने से पहले आपको यहाँ से लॉक होता है, उसको हटाना होगा। ये देखिए, बहुत ही प्यार से इस लॉक को बहुत आराम से ओपन करना है आपको, नहीं तो यहाँ पर डैमेज हो सकती है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। ये देखिए, और एक लॉक यहाँ पे भी होगा, इसको आप पुश करेंगे, आराम से हट जाएगा। ठीक है, ये आपका ओपन हो गया। अब पहला पॉइंट जो इसके अंदर है वो आपके अंदर फिल्टर, जिसके अंदर आप जूस निकालोगे।
इसे आप फिल्टर जाली बोल लो या फिल्टर बोल लो, कोई सुनिए उससे। ये देखिए मैं उसको ओपन करके दिखा रहा हूँ। ये आपका हो गया, ठीक है। इसके अंदर आपको एक पुशर मिलता है, जिससे आपको जूस कुछ भी सामान इसके अंदर डाल के वो प्रेस करना होता है ऊपर से, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा अभी, ठीक है। ये आपका जो उसका बटन दे रखा है, जब तक ये ओपन यहाँ से क्लिक नहीं करोगे ये ओपन होगी नहीं आपकी जेब। इसको आप दबाइए, ऐसे लोग ओपन हो गया, ठीक है। ये हो गया सामान। अब आपको अगर मिक्सी के जार इसलिए यूज़ करने हैं तो आप जार को जो है आराम से इसमें जो भी आपको डालना हो डालिए, प्लस इसमें यहाँ रखने के बाद इसको लॉक करना है पूरा फुल टाइट करने के बाद कोई नहीं, आप आराम से यूज़ करेंगे। अब आपको मिक्सी के ग्लास उठा के आपको दिखाते हैं जूस कैसे निकालेंगे मिक्सी के अंदर, ठीक है। आइए देखते हैं। तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं इसके जीएनजी के अंदर हमें क्या क्या पार्ट मिलते हैं। ये से बोलते हैं पुशर का मीन्स होता है जो भी आप इसके अंदर सामान डालोगे या फल फ्रूट जो भी आपको यूज़ करना हो, जिसका जूस निकालना हो, उसको आप इसके अंदर डालिए और उसके बाद आपको प्रेस करना ऊपर से। जब उसको प्रेस करोगे तो आपका जूस निकलेगा यहाँ से। अब इसमें एक चीज़ जो है आपका यूज़ करने के लिए होता है, इसको बोलते हैं जूसर स्पाउट कवर। स्पाउट कवर का मीन्स क्या होता है, इसको आप जब यहाँ इंस्टॉल करोगे तो इससे क्या बेनिफिट आपको मिलेगा, थोड़ा टाइट रहता है, उसको ध्यान से लगाना जरा, ठीक है। लग गया। इसके बाद इसमें से जब आप इसको प्रेस करने के बाद जब आपको जूस निकलेगा तो जूस इसमें क्या बेनिफिट होगा, तो जूस आपका केवल आप ही पियोगे, कोई और जूस नहीं पी सकता, ना आपका इधर जाएगा ना ही उस साइड जाएगा, केवल जूस ग्लास के अंदर ही आएगा। इस चीज़ का ये बेनिफिट है। और अब आपकी बात करते हैं इसकी गारंटी की। गारंटी इसकी 5 साल की है और मोटर और होम सर्विस। मारेगा भाई का जो गाइडलाइंस इसके अंदर सब कुछ रहता है। ये देखिए गारंटी कार्ड है आपका, ये इस चीज़ को संभाल कर रखें, इसके बिना गारंटी वारंटी नहीं मिलती। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। राधे राधे।